अपनी साथी आप खोजे धर्म बीज बोला मेरा सबतरी अंडू जी रखे अच्छा खरा पला पाछे में हाथ लागे खापी करे बूझ लेता पाछे में हाथ लागे साड़ी की धरा अरे छोड़ दूर तक साड़ी की धरा छोड़ दूर तक थोड़ा पार लिया छोड़ दिया देख जमाना छोड़ना बदला शर्माना छोड़ दिया इज्जत याब जबरदस मिलता इज्जत याब जबरदस मिलता भाई कर्मा के बचे और किया बिगड़ जा लोगो के बटे और गृहस्थी धर्म में सफल हो जा घरे गृहस्थी धर्म में घूम बावन गज का घूम भागेरा काला दमन कर गया जल्दी कर चाहे वो तेरे होसे भाई को एक फैशन हो गया तीन जरी की करती और उसका भी न गया बदन में दिखे और कुछ भी जानता नहीं गया बदले दिखे और कुछ भी जानता नहीं गया वीर भाजे और देख जमाना कितना बदला शर्माना छोड़ दिया गांव से भाई जगबीर जी 200 रुपए प्रसाद के लिए बहुत बहुत धन्यवाद भाई साहब का। और दूसरी कली में दादा ने क्या बता दिया, तीन चीज कसम बने सुननी ये धरती भी और घोड़ी और तेरे बोला की चोट का सूती जड़ों भर के साथ और दुनिया के माँ सजती को हंस की जोड़ी भाई अपनी आप बढ़ाई करके उनकी इज्जत जोड़ी अपनी आप बढ़ाई करते उनकी इज्जत जोड़ी के छोरी जावे
खो गए थे कहानी हो अगर पड़ोसी अन्य मारे माँ पापा की कमजोरी की दब खो गए थे या उल्ट कहानी हो और छोरे बना गोरी और कति कहे कि मेरे मन को ना कति कहे कि मेरे मन को ना मुझे कोड ठकिया छोड़ दिया मेरे सारे आदमी मुंह पे गए नहीं करते शक्कर में होकर धोया नहीं करते भाई ज्योतिष स्टाक बनावण खाते रे ज्योतिष साथ बनावण खाते या हो सब की और जो प्यारे थे दुआ करे उन्हें और यूनियन सबके की और लोभी और लालची बनते और कौरव लोग सराहना करते दुर्योधन लोग सराहना करते भाई लाकड़ ढाल बर्फ की रथ कदे गले नहीं करते भाई मात पिता योरे सत परसा की मात पिता योरे सत परसा की पूरा सेवा ये मर्यादा बंद हो जाना नू भी गाने डरे थे और मन्नत करते अपना खाना और अपना पेट भरे थे और गोली खा पहले नहीं मारे थे आज की तरीका और गोली खा पहले नहीं मारे थे शरी जगन्नाथ ने समय देख के जगन्नाथ ने समय देख के देख दमना कितना बदला शर्माना छोड़ दिया नहीं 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 गीतदारी ने और पुराना छोड़ दिया देख जमाना कितना बदला शर्माना छोड़ दिया। भाई सबसे पहले तो सभी भक्तों के लिए एक बार जोरदार तालियां। इतनी शांति का माहौल बहुत बढ़िया। तो आप इतने अच्छे ढंग से सुन रहे हो, वाकई आप बधाई के पात्र हो। और आखिरी कली में दादा ने उदाहरण दिया कि भाई जिसके कर्म में जो कुछ लिखा है उससे एक ज्यादा दाना भी नहीं ले सकते आप, एक पैसा भी नहीं ले सकते। कर्मा के खेल है, शुभ कर्म करो फलियो भगवान देगा। क्या बताया? तेरा कर्म के अनुसार जगत में, कर्मा के अनुसार जगत में भाई अपने धंधे और किसे की जन्नत से महंगी और कोई रोवे मंदिर भाई बड़े बड़े का नाश कराया माया के बंदे तेरी लक्ष्मी चंदे शरण सतगुरु की दो नेत्र दे अंधे लक्ष्मी चंदे शरण सतगुरु की दो नेत्र दे अंधे। देखिए पंडित जी की भावना देखो, बताते हैं कि मान सिंह जी का कितना भाव था उनके अंदर। और आखिरी तोड़ सुनियो दादा ने कैसे उदाहरण दिया। ए रे अपने ते हीरे बंदे ने अपने